जदों ये सरकार बनी सी बदलाव वाली सरकार भगवंत मान साहब ने कहा सीगा कि 25,000 रुपया सरपंच नूं 10,000 रुपया पंच नूं मैं मानपत्ता दूंगा तो लोगों ने बदलाव के चौदह इन्हों की सरकार बनाती पर हुण 25,000 तो 10,000 तो देना की है ये सानूं मिलने का समां भी नहीं दे रहे। टोल प्लाजे के उत्ते पर्ची लगती है जिमें पार्किंग फीस लगती है जिमें प्राइवेट आडिट कराने कहते हैं ये बंद कर सारिया मंगा पूरिया कर साड़िया भी जेडे पिंड ने सरपंच बनाया कोई भी सरकार आए वो रल के काम करना चाहिए उन्होंने आपके ना रखना चाहिए असी किसी सरकार के किसी पार्टी के सरपंच नहीं असी सरपंच पिंड के। तुसीं देख रहे हो पंजाबी लोक चैनल मैं अमनदीप सिंह माझा पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान दे डिस्ट्रिक्ट जनी के शहर संगरूर विखे मौजूद हाँ उत्थे उन्हां दी कोठी अज कोठी का घिराओ किया पंचायत यूनियन पंजाब ने जिथे दीआं तस्वीरां तुहानूं दिखा रहे हैं कि पंचायत यूनियन पंजाब दे जिहड़े सरपंच ने अते पंच ने वड्डी गिणती विच इत्थे पहुँचे ने पूरे पंजाब दे सारे जिलों चों पहुँचे ने तस्वीरां तुहानूं पहलां दिखा रहे हैं कि इत्थे डट चुके ने कोठी तो तकरीबन पुल दे नीचे पटियाले वाली साइड 1 किलोमीटर दूरी ते ने इत्थे पहला स्टेज लगाई है इत्थे अपना संबोधन कर रहे ने अपनियां मंगां प्रति इत्थे दस रहे ने तस्वीरां संगरूर दियां दिखा रहे हैं जिथे कई दिन पहला कॉल दिती गई सी पंचायत यूनियन पंजाब वालों के वड्डा प्रदर्शन करांगे मुख्यमंत्री पंजाब भगवंत सिंह मान दी कोठी अगे साडियां मंगां ने साडे मसले ने पिछली सरकार कांग्रेस की सरकार लंघी साडे मसलियां नूं नज़रअंदाज किया गया अते हुण 6 महीने होए ने आम आदमी पार्टी की सरकार नूं मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान नूं बणिया नूं ओह भी साडे मसलियां नूं नज़रअंदाज कर रहे ने सानूं मीटिंग का समां नहीं दिता इत्थों तक कहा सो पंचायत यूनियन पंजाब दे सूबे दे आगू सीनियर आगू पंचायत प्रधान भी साडे नाल मौजूद ने अरविंदर गुरना जी करदे आं गल्लबात अरविंदर जी ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਮਸਲੇ ਨੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਜੀ? ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹ ਅੱਜ ਦੇ ਧਰਨੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ 2-3 ਵਾਰੀ ਪੰਚਾਇਤ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ CM ਹਾਊਸ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਅਸੀਂ ਦੇ ਕੇ ਆਏ ਆ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੰਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਗੌਰ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਉਲਟਾ ਸਮਾਂ ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਆਡਿਟ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਥੋਪਤਾ ਜੋ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਦਾ ਮਹਿਕਮਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸਾਡੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਸਰਪੰਚ ਗਲਤ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੇ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਦੇਣ ਨਾਲ ਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਧਰਨਾ ਲਾਉਣ ਦੀ ਨੌਬਤ ਆਈ। ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ 'ਚ ਮਾਣ ਭੱਤੇ ਦੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਮੰਗ ਆ ਮਾਣ ਭੱਤੇ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਭੱਤਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਿਲਦਾ ਉਹ ਮਾਣ ਭੱਤੇ ਦਾ ਕੀ ਮਸਲਾ ਮੇਨ ਤੁਹਾਡਾ? ਦੇਖੋ ਜੀ ਪਿਛਲੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ 1200 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ ਮਹੀਨਾ ਮਾਣ ਭੱਤਾ ਮਿਲਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜੋ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬੰਦ ਪਿਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਪਿਛਲੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਪੰਚੀ ਆਈ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾਨੀ ਕਿ ਪਹਿਲੇ 1 ਵੀ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ? 1 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਮਿਲਿਆ ਜੀ। 1 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਮਿਲ ਕੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਸਰਪੰਚ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਾਣ ਪੱਤਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਸੀ ਬਦਲਾਅ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ 25,000 ਰੁਪਇਆ ਸਰਪੰਚ ਨੂੰ 10,000 ਰੁਪਇਆ ਪੰਚ ਨੂੰ ਮੈਂ ਮਾਣ ਪੱਤਾ ਦੇਊਂਗਾ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਦਲਾਅ ਦੇ ਚੌਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਤੀ ਪਰ ਹੁਣ 25,000 ਤੇ 10,000 ਤਾਂ ਦੇਣਾ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਮੇਨ ਮੰਗ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਵੀ ਜੋ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲੇ ਵੀ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਮੰਗ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲਾ ਬਕਾਇਆ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇਣ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਅਨਾਉਂਸ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ 25,000 ਸਰਪੰਚ 10,000 ਪੰਚ ਉਹ ਵੀ ਦੇਣ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਦੂਜੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਰਚੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਪਾਰਕਿੰਗ ਫੀਸ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਆ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਆਡਿਟ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਬੰਦ ਕਰਨ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨ ਸਾਡੀਆਂ ਜਾਇਜ਼ ਮੰਗਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਕੱਲੇ ਪੈਸੇ ਵਾਲੀ ਮੰਗ ਤਾਂ ਮਾਣ ਭੱਤੇ ਵਾਲੀ ਹੈ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਹੀ ਹੱਲ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਸੀ ਕਿ 10 ਵਜੇ ਤੋਂ 4 ਵਜੇ ਤੱਕ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੀ ਕੋਠੀ ਦਾ ਘਿਰਾਓ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਠੀ ਤੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ 10 ਮਿੰਟਾਂ ਤੱਕ ਚੱਲਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ ਕੋਠੀ 'ਚ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਰੋਸ ਮਾਰਚ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਅਧਿਕਾਰੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕ ਕੇ ਆਪਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਤਮ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਜ ਆ ਉਹ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਸੀਮਤ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਤੁਰੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾਵੋਗੇ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ 5-4 ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਰੋਂ ਤੁਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਸੂਬੇ ਦੇ ਆਗੂ ਜੱਸੀ ਜੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜੱਸੀ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਆ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਅੱਜ ਦਾ? ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਇੱਥੇ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਕੇ ਆਇਆ CM ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ OSD ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ 10 ਦਿਨ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ 10 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਬਜਾਏ ਅਸੀਂ 20 ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੇਟ ਕੀਤੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੰਕੇਤਕ ਧਰਨਾ ਲਾਇਆ ਵੀ ਗਾਹਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਖੋਖਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਨਾ ਸੁਣੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ CM ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੋਠੀ
होगी वह घरियो करा उस तो बाद अगला प्रोग्राम उत्थे जाके दसांगे। बिल्कुल जस्सी जी, एक सवाल भी खड़ा होंगे कि जो कांग्रेस की सरकार थी 3.5 साल लंघे सोनू माण पता दसया जा रहा है कि कुल 1 महीने का मिले, फिर तुम कांग्रेस की सरकार विरुद्ध वड्डा प्रदर्शन क्यों नहीं किया? असी कांग्रेस की सरकार विरुद्ध भी किया, साडा बहुत वड्डा धरना पटियाले च लग्या सी। गल मैं तुहानू इक होर दसदा जी, सरकार ये जिहड़ी पॉलिटिक्स पार्टियां ने यह साडे मत्थे दे चोर लिखना चाहुंदे ने, भावें अकाली दल है भावें कांग्रेसी भावें अगली आप वाली पार्टी है। असी पिंड दे नुमाइंदे हाँ, नॉट कि असी किसी पार्टी दे। इन्हां ने सानू पंचायत यूनियन अगे लोग रब समझदे, पंचायत नूं भी रब है, इन्हां ने इन्हां नूं इस गल की खोभ सी, इन्हां ने पंचायतों इन्ना खिलारता, पंचायतों इन्ना दोषी बनाता। हालांकि सारे कोई एक ना सरपंच माड़ा हो सकता है, पर सारे सरपंच इदा नहीं है, लेकिन इन्हां ने पिंडां दे विच सरपंचां नूं बदनाम करता तां कि पिंड वाले बेचारे दुबधा च पए पए ने, हुण असीं किहनूं सुणीए? असीं आपदी जिहड़ी हैसीयत है जां सरपंचां दी होंद है उहनूं चुकाउण वास्ते कम कर रहे हैं। माण पत्ते की वड्डी गल सामने आ रही है, माण पत्ता 1 महीने का मिला हुण तक दा, माण पत्ता हुण भी 1 महीने का सानू मिलिया, उदू पहलां वाली सरकारां नहीं दिता है। जे आपां कहीए पुराने सरपंचां नूं, जे आपां साबका सरपंच इकट्ठे कर लईए, उन्हां दी भी शिकायतां ने, माण पत्ता उन्हां नूं नहीं मिलिया। हाँ जी, इकल्ले माण पत्ते की गल ही हैगी जी, गल यह है सरपंच की होंद की जिहड़ी खत्म हो चुकी है। जिहड़ी पंचायत हुंदी है एक पंड दा, एक पिंड दा सरपंच जिहड़ा मुख्यमंत्री है एक तरह दा, उत्थे इन्हां ने पंचायत दे सरपंच दे खिलाफ आपदियां अलग अलग आपदे प्यादे खड़े करके सरपंच दी होंद नूं खत्म कीता होया। पर असीं उह दसना चाहुंदे आ वी जिहड़े पिंड ने सरपंच बनाया है, कोई भी सरकार आवे उहदे नाल रल के कम करना चाहीदा, उहनूं आपदे नाल रखना चाहीदा। असीं किसी सरकार दे किसी पार्टी दा सरपंच नहीं, असीं सरपंच आ पिंड दे, इस करके पिंड नाल रहांगे, सानूं किसी पार्टी की कोई लोड़ नहीं। बिल्कुल, हुण प्लैनिंग तुहाडी की आ, हुण स्टेज चल रही आ, वड्डा इकट्ठ हो गया, प्लैनिंग तुहाडी अगली की आ? हुण साडे कुछ क बंदे हाले रस्ते जिहड़े दूरों ने असीं कुछ आ रहे ने, असीं उहनां दी वेट कर रहे हां, उदों बाद असीं मुख्यमंत्री साहब दी कोठी वल जावांगे। कोठी वल जाके उत्थे स्टेज लगावोंगे जां किवें दा तुहाडा रहिण? असीं उत्थे जाके देखांगे, जे तां जिहड़े उहनां दा नुमाइंदा कोई आउंदा है असीं उहनां तक गल पहुंचाउणी है, उह साडी गल लै के जाण, असीं उत्थे 20 मिंट घंटा अद्धा घंटा बैठांगे, उस तो बाद असीं घरों घर चल जाएंगे। पर असीं 10-15 दिन की वेट करांगे, जे साडी ना सरकार ने सुनी तो फिर असीं अगला आपदा रुख दिखावांगे इन्हां नूं की है। अज जानी कि अपना मंग पत्र दे के उत्थे तुसीं चले जाणा? हाँ जी हाँ जी, अज साडे इत्थे तक ही है। हाँ जी बिल्कुल। सो पंचायत यूनियन का वड्डा प्रदर्शन, वड्डा प्रोटेस्ट, यह है मुख्यमंत्री पंजाब भगवंत सिंह जी कोठी का घिराओ करन दा। सो लखवीर सिंह लखेवाल सूबा सकत्तर ने गलबात करांगे, लखेवाल साहब किवें दा प्रदर्शन आ, किवें दा प्रोटेस्ट रहने वाला तुहाडा? साडा जो प्रोसैस चल रहा है वह पहला भी साडी कांग्रेस सरकार वेले भी चलता सीगा, चाहे सीएम कैप्टन साहब सीगे, चाहे चन्नी साहब सीगे, असी मरिंडे भी धरना लाया, पटियाले भी असी धरना लाया, सरपंचां दे जो माण पत्ते ने उन्हां नूं लै के, जो रेटां दी गल है डीसी रेट होर ने, जिहड़े अपने प्राइवेट रेट होर ने, उहनां दे पिंडां दे जिहड़े कम ने ठप्प होए पए ने, सरपंच किन्ने कु पल्लों पैसे पाई जाणगे, तो उहदे नाल करके असी जिहड़ा वड्डा प्रदर्शन है अज असी रखिया है। पर जिन्ना चिर साडा मसला हल नहीं हुंदा उन्ना चिर असी इस नूं अगे जारी करते रहेंगे और वड्डा संघर्ष बनावांगे। जे कोई अधिकारी साढ़े कोई मंग पत्र लैना उन्होंने मंग पत्र देवे, जे नहीं भी सुनवाई हो असी आपकी कलम छोड़ सारी पूरा जो पंजाब सूबा है वो वीडियो ब्लाग च कोई साडा सरपंच उत्थे जां पंच कोई काम नहीं करूगा, पिंड लेवल ते भी और सरकार लेवल ते भी। बिल्कुल जी, सो पंचायत यूनियन पंजाब वालों प्रदर्शन शुरू आ संगरूर च, पूरे पंजाब के इत्थे सरपंच ते पंच पहुँचे हुए ने, इस तों बाद अगे बद घराओ करना जाने कि मुख्यमंत्री पंजाब भगवंत सिंह मान की कोठी वल जाएंगे। यह प्रोटेस्ट जिहड़ा प्रदर्शन होने का तकरीबन कोठी तो 1 किलोमीटर पहला पुल के नीचे चल रहा, इस तो बाद कुछ ही मिनटों में इतों पंचायत यूनियन के आगू ने, सरपंच ने, पंच ने मुख्यमंत्री पंजाब भगवंत सिंह की कोठी वल इतों चलन। कैमरामैन भीमा पट्टीवाल, अमनदीप सिंह माजा, पंजाबी लोक चैनल।